झारखंड में शिक्षा विभाग का चरमराना कोई नई बात नहीं है। कभी जर्जर स्कूल की वजह से शिक्षा बाधित होती है, तो कभी मध्याह्न भोजन बंद होने की वजह से बच्चों की उपस्थिति कम दर्ज की जाती है। पर इस बार जो बच्चों को स्कूल में नहीं होने का करना बताता गया, उसे सुनकर चौंक जाएंगे आप कि स्कूल चलने के समय में शिक्षक की नींद इतनी गहरी थी कि उनका वीडियो बनता रहा और उनको भनक तक नहीं लगी।